घरोई बस रु 1500 बोतल कफ सिरप जबत 3 जन को गिरफ्त कला पुलिस। सुवर्णपुर जिला डुंगुरीपाली ब्लॉक रामपुर रे एक बस रु कफ सिरप जबत करिछि रामपुर पुलिस। भुवनेश्वर डुंगुरीपाली जाउथबा बेले संदेह करी रामपुर महिला महाविद्यालय ठारे बस को पुलिस जांच करिथिला। मजिस्ट्रेट को उपस्थिति रे 1500 बोतल कफ सिरप जबत करने सहित 3 जन को अटक रखी पचराउचरा करा जाउछि। गिरफ अभियुक्त माने हेउछंती गाइसिलेट थाना कंधुमुंडा गाँव उमेश साहू, बलांगीर अंबित नायक एवं आशीष बार्के बोली जनापड़ी। यहाँ आम विशेष सूत्र खबर मिली कि आमर ये आलोक बस रे माने आसुचे ये कफ सिरपटा तो तमें ये जोगिक रहलु एठी सकाल सकाल हमको धरलु देखलु पेटी ऊपर लोड होइछे ड्राइवर को एंता लोड हला काना हला बोली पचार से 3 जन जे बसले सीट रे तांको देखाले माने लोड करथिले बोली से धरलु पचारलु से कहले हाँ आम लोड करछु बोली केते बोतल से एटा पाखापाखि हमर 1500 बोतल हे तो केते लोग इति काना ही जानाई वर्तमान तो आम 3 जन को धरबारे सक्षम हेजो कि अछने भितरे तदंत जना पड़वा पचरा पचरे। संपर्क में अधिक सूचना बिनिकारु आम प्रतिनिधि दिलीप साहू फोन लाइन आम सहित जोड़ी होती। दिलीप, घटना को नहीं कौन अधिक अपडेट जनापड़ी जे प्रकृत में कौटी की चालाण करा जाउथला? केवल ये 3 जनकर संपृक्ति ना एकाधिक लोकंकर संपृक्ति थाई पारे? देखु यहाँ कौन नुआ घटना नुह जेहेतु सुवर्णपुर जिला जो रामपुर को वर्तमान बड़ सफलता मिली पुलिस को जेहेतु गोटे भुवनेश्वर रु जो बस डुंगरीपाली जाऊला घरे बस जो नाइट कोच रही से बस रु पुलिस जो डुंगरीपाली ब्लॉक जो रही रामपुर थाना जो महिला महाविद्यालय सामने विश्वस्त सूत्र खबर कई जो नाइट कोच जो बस घरे बस को अटकई बस को जांच करता जो बस रछपटे जो बड़ डिकी थाए से भितर जो 5टी पैकेट जो धला रंगर से भितर तमें 1500 बोतल कफ सिरप थिला एवं से जो पैकेट को भितर काढ़ी 3 जन जो रही जो बलांगीर जो कफ सिरप चालाणकारी जो रही 2 जन ताकू गिरफ अटक रखी जड़े कंधुमुड़ा गाँव उमेश साहू नामक ताकू अटक रखी 3 जन को अटक रखी। कफ सिरप कौ जगह को जाऊला केउठू आउला यार चेर केते दिन दूर पर्यंत लंबी पुलिस वर्तमान छानबीन जारी रखी। जो देखा गत 2 मास तले जो रामपुर थाना रही साहजबाल गाँ निकट में 9450 बोतल कफ सिरप पुलिस जबत कर जड़े युवक को गिरफ कर कोर्ट चालान करता। आज पुलिस को गोटे बड़ सफलता मिली जो बलांगीर सहर जो रही अंबित नायक जो रही आशीष बार्गे एवं जो गायसिलेट थाना बरगढ़ जिलार कंधुमुड़ा गाँव उमेश साहू को वर्तमान अटक रखी पुलिस पचरा उचरा कर देखा एवं जो कफ सिरप चालान मैंने पुलिस आखिरे धूली दे बस रे चालान करने चेष्टा कर पुलिस खबर पाउची एवं मारी बसुची। वर्तमान पुलिस को सफलता मिली पाखापाखि जो 3 लाख टंकार कफ सिरप को पुलिस जबत करी। वर्तमान मजिस्ट्रेट उपस्थिति रे कफ सिरप को जबत करी पुलिस छानबीन जारी रखी। रूट को पुलिस पहुंचला कि जे प्रकृत में कौठू आसुला किया को पठेइथिला कौठी की जाई थांता एवं पूरा चेर कौ पर्यंत लंबी से बाबद किसी अधिक तथ्य पुलिस को मिललानी? जेहेतु जो घरोई बस थिला नाइट कोच से बस रो वर्तमान हेल्पर को पुलिस आनी हेल्पर को आम पचारूलु से कटक रु गोटे ऑटो रु आईला कफ सिरप एवं भुवनेश्वर जो बरमुंडा बस स्टैंड रही बरमुंडा बस स्टैंड कफ सिरप लोड होता भुवनेश्वर रु जो सोनपुर देकी डुंगरीपाली को यही जो कफ सिरप जाऊा जहाँ आमको सूचना मिलता पुलिस समान कथा कहूला। जो देखा वर्तमान जेहेतु गोटे पर गोटे निशा उपर रोक लगाइबा पुलिस अंटा भिड़ी गोटे पर गोटे सफलता मिलूँ सोनपुर पुलिस को। बस रो जो हेल्पर और ड्राइवर रही से भी पचरा उचरा करा जाउछि कि कारण एते गुडे पेटी जेतेबेले आसुछि ता भितरे कौन रही से न जानी ताकू आणुथिले कि? देखु जहाँ आम पचारूलु बस एवं जो कंडक्टर जो ड्राइवर रही पचारूनी जो हेल्पर रही हेल्पर को पुलिस वर्तमान थाना को आनी पचरा उचरा करुच्ची केउ जगार जोला काले संपृक्त अच्छा कि नहीं से वर्तमान भी तदन कर देखा वर्तमान जो भुवनेश्वर रु जो डुंगरीपाली देखी कौ जगह को यही कफ सिरप जाऊला वर्तमान पुलिस रो मुंड बिंधार कारण थाई वर्तमान देखा कफ सिरप केउठू आसुची कौ जगह को जाऊची यार मास्टर माइंड किए एवं जो पेटी पेटी 1500 बोतल कफ सिरप
जो विपुल परिमाण में धरा पड़ी यार ओके मास्टर आर चेर को पर्यंत लंबिछि अधिक तदंत पर सब किछि हुए तो स्पष्ट हेबो। बहुत बहुत धन्यवाद दिलीप आपनकर सूचना पाई। Sibananda Centenary Boys School. Admission open from class 6th to 11th. Science and Commerce. For more inquiry, contact on below details.